तगड़ा था, बट मैं नहीं कर पाई। और लेकिन कमिंग बैक टू द क्वेश्चन, हाउ डू यू प्लान टू गेट स्किल्स एंड नॉलेज? अभी रिसेंटली एक फिजिक्स वाला गायत्री ऐसे चिपक के बैठी है पब्लिक में मेरे साथ, लोग क्या सोचेंगे। अब मैं क्या करूँ इसका दिल रखने के लिए मुझे सब कुछ करना पड़ता है। मेरा दिल, मैं नहीं कहती इससे ये सब। गाइस मैंने 1 घंटा अपने रूम में सीज़र ढूंढी, मुझे सीज़र नहीं मिल रही। अब मैं पता है क्या कर रही हूँ, इसको इतनी मेहनत कर रही हूँ मैं, मेरे को समझ नहीं आ रहा है इसको खोलूँ तो कैसे खोलूँ। मुझे पता है बहुत तुम लोग सब ज्ञान दोगे कि यूज़ सीज़र, बट यार मेरे को कोई चीज़ मिलती ही नहीं है। देखो मैं कुछ भी हो रहा है, ये अच्छा पसंद है। क्या मैं आप लोगों को दिखाऊं इसमें क्या है? ये है डर्माटच की सनस्क्रीन, और ये सनस्क्रीन जेल है जो बहुत अच्छी होती है। ईजिली एब्जॉर्ब हो गई और नो वाइट कास्ट एकदम कुछ।